अस्सलाम वालेकुम। गिलगित बल्तिस्तान के बालाई इलाक़ों में सैलाब की तबाहकारियाँ ज़ोर शोर से जारी है पिछले चंद दिनों से, और जगह जगह सैलाब आ रहे हैं। सैलाब की वजह से लोगों के गांव मुतासिर हो रहे हैं, सड़कें मुतासिर हो रही हैं, लोगों के मकानात, जायदाद, ज़मीनें, माल मवेशी, गाड़ियाँ, मोटरसाइकिलें सब सैलाब की जद में आ रही है। आजकल कुदरती आफात का ये साल काफ़ी भारी रहा है, ख़ासतौर पर गिलगित बल्तिस्तान में और ख़ासतौर पर पाकिस्तान के पहाड़ी इलाकों में। ये रिसेंटली ये सैलाब का मंज़र है अपर हुंजा में, गुलमित गोजाल में, जहाँ पे कई दहाइयों से इस नदी में इस तरह का कोई सैलाब नहीं देखा गया था। लेकिन सन 2025 में ये सैलाब आया है एक दिन पहले, जो हर चीज़ को बहा के अपने साथ लेके जा रही है। और ये आप देख सकते हैं सैलाब के साथ जो पत्थर आ रहे हैं ऊपर से, ये पहाड़ के ऊपर से मिट्टी के तोदों के साथ, पानी के साथ, कितनी पावरफुल है सैलाब। बड़े बड़े पत्थर हज़ारों किलोमीटर ऊपर पहाड़ से अपने साथ लेके गांव में पहुंच चुकी है। ये शारे कराक्रम ऑलमोस्ट ब्लॉक कर दिए इसने। साथ में बराबर में जो प्रॉपर्टीज़ है, इसमें होटल्स हैं, कुछ रेस्टोरेंट्स है, कुछ दुकानें हैं, वो भी सैलाब की जद में आ गई है। और ये इस तरह के सैलाब आजकल गिलगित बल्तिस्तान में और ख़ास तौर पर बालाई इलाक़ों में बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। दरियाओं में तुग़यानी है, नदी नालों में तुग़यानी है, हर जगह तबाहकारियाँ हैं। पूरे गिलगित बल्तिस्तान में दियामर, अस्तोर, ग़िज़र, चित्राल और गिलगित बल्तिस्तान, हुंजा, नगर और ख़ास तौर पर अपर हुंजा और अपर जो ग़िज़र के इलाक़े, यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही सैलाब की तबाहकारियाँ जारी हैं। और ये आप देख सकते हैं इतने बड़े बड़े पत्थर पानी के साथ, मिट्टी के तोदों के साथ ऊपर पहाड़ से आके नीचे दरिया तक जा रही है। ये ज़मीनें तबाह हो रही है। अल्लाह रहम करे, ये साल आफ़तों का साल है। लोगों को चाहिए कि वो बाखबर रहें और ऐसे ख़तरे वाली जगहों से दूर रहें, अपने बच्चों को दूर रखें। और ये ख़बर भी आ रही है कि आजकल शारे कराक्रम ऑलमोस्ट ब्लॉक है जगह जगह, और पिंडी से गिलगित का रास्ता भी ख़राब है। पंजराबाद से लेकर हुंजा सेंट्रल तक भी रास्ता है जगह जगह से डैमेज हुई है, मुतासर हुई है, कहीं ब्लॉक हुई है। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि वो जल्द अज जल्द एक्शन लें और सैलाब से लोगों को बचाने की कोशिश करें। और लोगों को भी चाहिए कि वो ऐसी जगहों से दूर रहें, ख़ास तौर पर नदी नालों के साथ जो रहते हैं या जिनकी आबादियाँ हैं, वो चौकन्ना रहें, क्योंकि ये साल सैलाब का और आफ़तों का साल है। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम। तार तार जो कि ये तार मार लगता है ना दरख्तों को, तारों के ऊपर बिजली का तार गिरेगा।